everyone, welcome back on official YouTube channel ReviewAdda.com. This is Sushmita and thank you so much to all my viewers out there for subscribing our channels and sending queries and doubts regarding a video which I have shooted earlier on Manav Rachna, International Institute of Research and Studies, and I will definitely revert you back as soon as possible. Now in this video, I will be giving the rating to the Manav Rachna, that is 2.5 out of 5, okay? So if you have any doubts and queries regarding Manav Rachna or any institute or any college or university across Pan India, feel free to send the comments on a drop-up box and thank you so much. Hi everyone, my name is Divya and welcome to our YouTube channel ReviewAdda.com. So friends, today I will discuss about SRM University, which is located in Sonipat. And SRM आपका सोनीपत established हुआ था 2013 में. So friends, in this video we'll discuss the five major points. मैं एक बार recall करा देती हूँ. First one is faculty. Second about the student diversity. Third हम देखेंगे SRM अपने students को facilities कौन-कौन सी देती है. Fourth about the placement and fifth देखेंगे यहाँ का admission process क्या है. So friends, let's start with the first point, that is faculty. अगर हम faculty में faculty profile की बात करते हैं तो यहाँ पे जो total number of faculty हैं वो 66 हैं. Out of 66 आपके 31 PhD holders हैं. Faculty gender ratio की बात करें तो male यहाँ पे male faculty जो है 46 है and female faculty 20 है. Visiting faculty यहाँ पे yes available है visiting faculty and faculty student ratio देखा जाए तो आपका 1:20 है. टीचिंग स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन की बात करें, कितने परसेंट स्टूडेंट्स जो हैं यहाँ के टीचिंग मेथड से सेटिस्फाइड है तो वो 70% है. अटेंडेंस परसेंटेज यहाँ का देखा जाए, कितना इंटरेक्टिव सेशन होता है, कितने परसेंट स्टूडेंट जो हैं क्लास में अवेलेबल रहते हैं ड्यूरिंग द लेक्चर, तो वो आपके 75% स्टूडेंट्स जो है क्लास में रहते हैं. सो ओवरऑल हमारी रिव्यूअर की टीम जो है हमारे फर्स्ट पैरामीटर फैकल्टी को देती है 3.5 thumbs out of 5 thumbs. So friends, now come to the second point, that is student diversity. अगर हम student diversity में देखें कि within a location से कितने percent student है, तो within a state से आपके 43% students यहाँ पे मिलेंगे, out of state को आपको 57% student मिलेंगे. Exchange program की बात करते हैं, yes, exchange program यहाँ available है, 9 universities के साथ इनका tie-up है या फिर आप कैसे तो collaboration है. Universities like UK की, Singapore, Japan, USA, etc. Alumni connection की बात करें तो इनका 1000 plus alumni connection है. Male female ratio यहाँ पे देखा जाए तो majority आपको male की मिलेगी, 86% students आपको यहाँ पे male मिलेंगे and 14% आपको यहाँ female students मिलेंगी. So friends, overall student diversity को हमारे second parameter को हमारे ReviewAdda की team देती है 3 thumbs out of 5 thumbs. So friends, now come to the third point, that is facilities. अब हम देखेंगे SRM सोनीपत अपने student को facilities कौन-कौन सी provide करती है. अगर sports facilities यहाँ का देखा जाए तो आपको जो facilities मिलती हैं वो है football, badminton, basketball, tennis, cricket, chess, carrom and table tennis, etc. Medical facilities की बात करें तो yes, medical facilities available हैं जिसमें male and female physician जो हैं regular visit करते रहते हैं यहाँ पे. कैफेटेरिया भी यहाँ अवेलेबल है, साउथ इंडियन, नॉर्थ इंडियन एंड चाइनीज डिशेज यहाँ पे मिलती हैं. सो फ्रेंड्स, अगर हॉस्टल फैसिलिटीज की बात करें तो हॉस्टल भी आपका यहाँ अवेलेबल है, एसी एंड नॉन एसी बोथ, ट्विन शेयरिंग है. पीजी ऑप्शंस की अगर बात करते हैं कि यहाँ पे कोई अच्छा पीजी ऑप्शन अवेलेबल है या नहीं, तो ऐसा यहाँ पे कोई पीजी ऑप्शन नहीं है. लाइब्रेरी देखा जाए तो यहाँ पे आपका एक सेंट्रल लाइब्रेरी है जो की आपका 375 square meter में है, 125 टाइटल्स आपको यहाँ मिलेंगे, 30 मैगजीन्स है, ई डेटाबेस भी अवेलेबल है, दैट इज जेके, डेलनेट एक्सेट्रा. आप कह सकते हो एक अच्छी लाइब्रेरी फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करते हैं. प्रैक्टिकल लैब की बात करें तो प्रैक्टिकल लैब में आपका डेटा स्ट्रक्चर लैब है, ओएस लैब है, आईबीएम कम्युनिकेशन, C4D लैब एंड मच मोर लैब्स यहाँ पे है. फेमस प्रोजेक्ट की बात करें तो ऐसा अभी इनका कोई फेमस प्रोजेक्ट नहीं है. एक्स्ट्रा करिकुलम देखा जाए तो यहाँ पे प्रिज्मा एक कल्चरल फेस्ट होता है. सो फ्रेंड्स, एक और थर्ड पैरामीटर को हमारी ReviewAdda की टीम जो है सारी फैसिलिटीज देखते हुए देती है 3 thumbs out of 5 thumbs. सो फ्रेंड्स, नाउ कम टू द फोर्थ पॉइंट, दैट इज प्लेसमेंट. अगर हम प्लेसमेंट की बात करें SRM यूनिवर्सिटी सोनीपत की, तो यहाँ का जो एवरेज पैकेज जाता है वो आपका 3.5 lakh पर एनम का है एंड हाइएस्ट जो अब तक का गया वो आपका 6 lakh पर एनम का है. टाइप्स ऑफ कंपनीज की बात करें कि प्लेसमेंट के लिए यहाँ पे कौन कौन सी कंपनीज आती हैं, तो सॉफ्टवेयर, आईटी, कंसल्टेंसी, ये सारी कंपनीज आती हैं. एवरेज स्टाइपेंड यहाँ देखा जाए कि क्या मिलता है तो 5000 पर मंथ का है. इंडस्ट्रियल टाइप देखा जाए कि मीन्स SRM का जो है इंडस्ट्रियल टाइप किस किस कंपनी के साथ है, तो कंपनीज लाइक IBM, रिलायंस जियो, टेलीकॉम, सॉफ्टवेयर, IT एक्सेट्रा. फेमस एलुमनाई की बात करें तो ऐसा अभी इनका कोई फेमस एलुमनाई नहीं है. प्लेसमेंट रेशियो देखा जाए तो 70% है, ऑलमोस्ट 70% स्टूडेंट यहाँ पे प्लेस हो जाते हैं.
कॉर्पोरेट परसेप्शन वैल्यू की बात करें अबाउट दिस कॉलेज, तो मैंने आपको पहले भी बता रखा है फ्रेंड्स की कॉर्पोरेट परसेप्शन वैल्यू क्या होता है. जो भी कोई पर्टिकुलर कंपनीज इस पर्टिकुलर एरिया में आती है तो उसका फर्स्ट प्रेफरेंस क्या रहता है, तो उसका फर्स्ट प्रेफरेंस आपका SRM रहता है एंड सेकेंड आपका मानवराजन रहता है. सो हमारी ReviewAdda की टीम जो है प्लेसमेंट को देती है 3 thumbs out of 5 thumbs. So friends, now come to the fifth one, that is admission. अब हम देखेंगे SRM Sonipat का जो है admission process क्या है. So first of all, आपका minimum 50% in 10+2 होना चाहिए. Cut off eligibility की बात करें कि यहाँ पे कौन कौन से entrance exam acceptable है, तो SRM JE आपका EEE है, जो JEEE and SRM HC8 है, JE mains NEET, and अगर आप IPU set आपने दिया हुआ है तो फिर then आप eligible है. फीस की अगर हम बात करें तो टोटल आपकी फीस है 6 lakh एंड हॉस्टल फीस देखा जाए तो आपका 5.2 lakh है इंक्लूडिंग मेस है वो, तो आपका ग्रैंड टोटल हो जाता है फॉर द फोर ईयर 11.2 lakh का. ROI की बात करते हैं कि आपने जितना इन्वेस्ट किया है आप अपनी पढ़ाई के दौरान तो आप कब तक वो रिकवर कर सकते हैं, तो दैट इज 7.2 ईयर में आप रिकवर कर सकते हैं. स्कॉलरशिप की बात करें कि SRM स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती है नहीं करती है, तो यस ये स्कॉलरशिप देती है हरियाणा डोमिसाइल जो हरियाणा के बच्चे होते हैं या फिर मेरिट बेसिस पे देती है. कॉलेज प्रेफरेंस बाय स्टूडेंट की बात करें कि उनका इस लोकेशन में स्टूडेंट्स का फर्स्ट प्रेफरेंस क्या रहता है, फर्स्ट SRM रहता है देन मानवराजन रहता है. टोटल इनटेक देखा जाए कि इस यूनिवर्सिटी का टोटल इनटेक कितना है तो आपका 480 है एंड ऑलमोस्ट 75% सीट्स अलॉट हो जाती है. अगर हम एक्सेप्टेंस रेट की बात करें कि यहाँ का क्या एक्सेप्टेंस रेट जो है वो कितना ज्यादा डिफरेंट है या फिर बहुत डिफरेंट है या सेलेक्टिव है, तो SRM का जो है एवरेज है, ना ही बहुत ज्यादा डिफरेंट है ना ही बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है. सो फिफ्थ पॉइंट को एडमिशन को हमारी ReviewAdda की टीम जो है वो देती है 2.5 thumbs out of 5 thumbs. सो फ्रेंड्स ओवरऑल SRM यूनिवर्सिटी सोनीपत को हमारी ReviewAdda की टीम ने कितने थम्स दिए हैं, इनके पॉइंट्स कहां कहां पे डिडक्ट होते हैं, ये जानने के लिए आप हमारा नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिए. तब तक के लिए वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.